नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है बॉलीवुड बस 18 में। श्रद्धा कपूर ने दशहरे पर लाल लैम्बोर्गिनी हुरिकेन टेक्निका खरीदी। बॉलीवुड की लोकप्रिय अभिनेत्री श्रद्धा कपूर ने दशहरा के शुभ अवसर पर खुद को एक नई कार उपहार में दी है। अभिनेत्री ने एक लाल लैम्बोर्गिनी हुरिकेन टेक्निका खरीदी है, जिसकी कीमत लगभग 4.5 करोड़ रुपए है। श्रद्धा कपूर ने अपने इंस्टाग्राम पर नई कार की तस्वीर और एक वीडियो शेयर किया है। तस्वीर में वह कार के साथ पोज देती हुई नजर आई है। वीडियो में वह कार चलाते हुए भी नजर आई है। श्रद्धा कपूर ने अपनी पोस्ट में लिखा है, दशहरा के इस शुभ अवसर पर मैं खुद को एक नई कार उपहार में दी है। मैं इस कार से बेहद खुश हूँ और मैं इसका आनंद ले रही हूँ। श्रद्धा कपूर की नई कार हाई परफॉर्मेंस स्पोर्ट्स कार है, जिसमें 640 हॉर्स पावर का इंजन है। यह कार 0 से 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार में महज 3.2 सेकंड में पकड़ सकती है। श्रद्धा कपूर की वर्तमान फिल्मों में वापसी करने के लिए तैयार है। उनकी अगली फिल्म स्त्री 2 जो 2024 में रिलीज होगी।